बोले वहाँ पे टोकन नहीं दे आज तो रोड तो लाइन तो वो वहाँ पे शेख का लड़का आया था वो बोले टोकन आज से बंद पंप गैस नहीं मिलेगा तुमको तो नहीं क्या बोले सब आड़ा पेड़ा लाइन लगाते इसके लिए और गाली गले जो लोग का आपस का क्या मैटर था वो हम लोग को नहीं मालूम हम लोग हाँ। तो लाइन में खड़े थे फिर हम लोग को तो पूरे पंप से बाहर भगा दिया गया आज तो हम, हम लोग हम लोग को भगा दिया गया और बोले गैस नहीं मिलेगा पंप बंद हो गया अभी पंप चालू नहीं करेगे हम वहाँ बकायदा बोल लगा दिया गया आपकी मांग हमारी मांग क्या है हमको टाइम टू टाइम गैस मिलता तो है नहीं क्या मतलब पंप का वही में सबसे बड़ा लफड़ा यह है कि वहाँ हम लोग जाते हैं तो वहाँ पहले तीन बजे से कूपन उन्होंने चालू कर देते हैं कूपन बांटते हैं और कूपन बांटने के बाद हम लोग जाते हैं यहाँ दो सत्रह के ट्रेन मार के तो वहाँ जाने के बाद हम लोग को खड़े रहना पड़ता है पाँच छह बजे हम लोग का नंबर आता है पहले ये कूपन सिस्टम बंद करे कूपन से हम लोग को गैस नहीं मिलती वहाँ पे हमारे जितने रिक्शे वाले हैं सबके साथ जाते हैं अभी लाइन लगना मांगता आठ हाँ वहाँ पे सिस्टम के हिसाब से लाइन जो लाइन से देते थे वही अच्छा था अभी कूपन चालू करते कूपन से हम लोग को किसी को गैस नहीं मिलती है क्या मतलब है हम लोग को वहाँ जाने से अभी हम लोग कल परसों के दिन गए वहाँ पे मिले नहीं सुबह छह साढ़े बजे आए झगड़ा इसी बात का हुआ उन लोग को हम लोग ने बोला था चार बजे के पहले कोई उधर खड़े न थे उन पूरा लाइन लगा के रख दिया इधर मेरा जो डीजल पेट्रोल का हमारा जो सेल था वो सेल के लिए आने जाने के लिए वेलकन के लिए के तो वे भी लोग ने रास्ता नहीं छोड़ा पूरा रास्ता ब्लॉक करके रख दिया वही रीजन था उसके वजह से ये सब इश्यू क्रिएट हो गया था दिन भर में कितना था टोकन कुठला रुपये टोकन आम्हाला तीनशे टक्के तीन गाडी आठशे माझं नाव संजय सुजय राणे महाराष्ट्र पोलीस फॅमिली संघटना महाराष्ट्र राज्य करून आज भुईगाव येथे आम्हाला कॉल आल्यानंतर भुईगाव येथील पेट्रोल पंप रिक्षावाले आणि पेट्रोल चालक मालक यांच्या दोघांमध्ये हे झाली शिवाय गाडी झाली तर पहिली गोष्ट म्हणजे हा पेट्रोल पंप जो आहे हा अतिशय चुकीच्या ठिकाणी सीएनजी पंप खोललेला आहे आणि इकडे या गावखेड्यामध्ये ऑलरेडी पहिल्यापासूनच इकडचे जे गाव गावकरी आहेत जे दुकानवाले आहेत हा रोड छोटा असल्यामुळे तिकडे पार्किंगची सुविधा नाही सगळ्यात पहिली गोष्ट म्हणजे आणि इथे जो मालक आहे हा रिक्षाची लाईन दुपारीच लागते तर सर तो टोकन पास करतो टोकन देतो संध्याकाळी जाईल पण टोकन हे दुपारीच दुपारी लावण्या लाईन लावतात त्याच्यामुळे इकडचे नागरिक रस्ते आहेत त्याच्यामुळे तर या रिक्षा चालकांनी टोकन द्यायला आल्या आले असता संदेश त्यावेळेस तिकडे त्यावेळेस रिक्षा टोकन देणारा माणूस उपस्थित नव्हता तर त्या दरम्यान रिक्षा चालकाचा मालक येऊन तिकडे त्या ठिकाणी मालकाने शिवी केली व शिवी केली असता सर्व रिक्षाचे चालक जे गोर गरीब रिक्षाचालक हे आपल्या रोजच्या क्रमावरती पोट गायबरोबर पोट भरून पोट भरतात अशा लोकांनी हे होऊन पूर्ण संतप्त होऊन मालकाविरुद्ध आंदोलन केल्यानंतर मालकाने पोलिसांना बोलून येथे हा पंप बंद करण्यात आला mm. तर माझी शासनाला एक नम्र विनंती आहे की हा पंप या ठिकाणी असल्यामुळे या ठिकाणी कुठल्याही पार्किंगची सोय हो होत नाही तिथपर्यंत हा पंप चालू करणार करू नये जय हिंद जय महाराष्ट्र